हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही यूनिक प्रॉब्लम के बारे में। जैसे ही हम लोग लैपटॉप ऑन करते हैं तो लैपटॉप में से लगातार बीप की साउंड कंटिन्यूसली आती रहती है। तो चलिए इसी को सॉल्व करते हैं। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं लैपटॉप को ऑन करता हूँ तो इसमें से बीप की वॉइस आने लगेगी। ये देखिए गाइस, जैसे सिस्टम ऑन हो गया है उसके बाद भी ये वॉइस लगातार आ रही है। तो सबसे पहले हम इसको शट डाउन कर लेंगे। और इसको ओपन करके लेना है। इसको ओपन करके लेंगे अपन। सारे स्क्रूज खोल लेंगे। फ्रंट में कीबोर्ड खोलकर इसके नीचे वाले स्क्रूज भी ओपन कर लेंगे। ये टच पैड वाली केबल और ये पावर बटन वाली केबल निकाल लेंगे। उसके बाद इसको ओपन कर लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, ये जो नॉर्मली प्रॉब्लम जनरेट होती है इस सेल की वजह से होती है। तो हमें कुछ भी नहीं करना है, बस इसको रिमूव करना है और इसको रिप्लेस करके नया वाला लगाना है। थ्री वोल्ट की बैटरी आती है, इसको बोलते हैं सीमोस बैटरी। बस नॉर्मली इसको लगा देना है और उसके बाद एक बार चेक कर लेंगे। पावर की स्ट्रिप कनेक्ट करके और एक बार इसको बैटरी अटैच कर लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे बीप की वॉइस, जो बीप का साउंड आता है कंटिन्यूसली, वो यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। मैं आपको पूरी तरीके से ऑन करके दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, सिस्टम पूरा ऑन हो चुका है और इसमें से कोई बीप की साउंड नहीं आ रही है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर ऐसे वीडियो आप चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि आप किस प्रॉब्लम के ऊपर सॉल्यूशन लेना चाहते हो। तो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा कि उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकूँ आपके लिए वीडियो बनाकर। सो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको थोड़ा भी ये वीडियो पसंद आया हो तो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।